दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हर मोबाइल नंबर पर अलग अलग रिंगटोन कैसे सेट करें। जैसे आप अपने पिताजी के नंबर पर अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं, अपने किसी दोस्त के नंबर पर अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप अपने किसी रिश्तेदार के नंबर पर अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा, अगर आपका फ़ोन आपसे कुछ दूरी पर रखा है, जब भी कोई रिश्तेदार या आपका कोई दोस्त फ़ोन करेगा तो आप रिंगटोन से ही पता कर सकते हैं ये किसका फ़ोन आया है। तो आज की वीडियो में आपको यही प्रोसेस समझाऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना। चलो तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको इधर साइड में मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। तो हर नंबर पर अलग अलग रिंगटोन सेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में डायल पैड को ओपन करना है, और डायल पैड आपको वही ओपन करना है जो आपके मोबाइल फ़ोन के साथ आया है। अगर आप ट्रूकॉलर यूज़ करते हैं तो आप ट्रूकॉलर का डायल पैड ओपन नहीं करेंगे, जो आपके मोबाइल फ़ोन के साथ डायल पैड है आप उसी को ओपन करेंगे। तो मैं यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन के डायल पैड को ओपन कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर मोबाइल फ़ोन का डायल पैड ओपन कर दिया है। उसके बाद आप नीचे की साइड में देखेंगे तो कोने में आपको एक कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जितने भी नंबर सेव होंगे वो सारे के सारे नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ से उस नंबर को सिलेक्ट करना है जिस नंबर पर आप रिंगटोन सेट करना चाहते हो। तो मैं डेमो के तौर पर यहाँ पर अंजू वाले नंबर को सिलेक्ट करता हूँ। जैसे आप नंबर पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आप ऊपर की साइड में देखेंगे तो आपको 3 बिंदु दिखाई दे रहे होंगे, आपको 3 बिंदु पे क्लिक करना है। जैसे आप 3 बिंदु पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर रिंगटोन सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप यहाँ सेट रिंगटोन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सेट रिंगटोन पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जितनी भी रिंगटोन होंगी वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर रिंगटोन सेट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप नीचे की साइड में देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऐड प्लस करके एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे लिखा है ऐड रिंगटोन। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आप यहाँ से जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी में चले जाएंगे, और आप अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी से भी यहाँ पे कोई भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो मैं डेमो के तौर पे अभी यहाँ पे केवल मोबाइल फ़ोन से ही रिंगटोन सेट करने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये वाली रिंगटोन यहाँ पे सेट कर दिया, ओके कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों अब ये तो एक नंबर हो गया। इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे नंबर पर कोई और दूसरी रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ले लेंगे, ये मेरा ही नंबर है दूसरा वाला। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, 3 बिंदु पे क्लिक करता हूँ, सेट रिंगटोन पे क्लिक करता हूँ, और मैं यहाँ पे इस वाले रिंगटोन को लेता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे हर नंबर पर अलग अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना, और दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल या मेरे लिए कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चलो तो चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।